अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, मैं इमरान डिजिटल मोटर्स बानीहाल से। तो आपको बता दें कि बहुत देर के बाद मैं व्लॉगिंग फिर से शुरू कर रहा हूँ। कारण ये था कि फिर जो बहुत ज़्यादा फ़ोन कॉल्स आते थे हमें, तो हम पूरा काम कर नहीं पाते थे। तो इंशाल्लाह अब हमने जो है जगह भी बहुत तंग थी, बढ़ा दी है। तो दिखाते आज हमारे पास एक क्रेटा आई है जिसका बैक कंप्रेशर और साथ में पिकअप और धुएं का फॉल्ट है, और जिसमें हमने डायग्नोस किया है कि उसका हेड के वॉल और साथ में जो है रिंग सेट नया डालेंगे। तो देखते हैं खोल के गाड़ी का हाल। एक एटियोस भी आई है, तो इसका भी हमने इंजन खोल के देखा था, तो इंजन में कोई खास इसमें इशू नहीं था, स्टार्ट नहीं हो रही थी, अभी हो गई। इसका भी दिखा देते हैं, फिर अभी फिटिंग हो रही है इसकी भी दिखाते हैं आगे के शॉट। तो इसका हेड का जो है बहुत बुरा हाल है, सीटें बैठ चुकी हैं, वाल बिल्कुल खत्म है। तो आप धोएंगे इसको, तो इसकी पूरी वॉशिंग के बाद इसमें वाल नए डलेंगे। तो देख सकते हो नए वाल डल गए हैं, फिटिंग कंप्लीट हो गई है इसकी। तो अब जो है हम हेड को जो है वाइंड करेंगे वापस। तो माशाल्लाह हेड जो है बिल्कुल कंप्लीट हो गया। और साथ में इसमें हमने रिंग सेट नया डाला है, कि रिंग सेट इसका बहुत महंगा है, 23-24 हज़ार रुपये का है। तो देख सकते हो आप हमारी जो है फिटिंग बिल्कुल एकदम क्लीन, नीट एंड क्लीन करके जो है फिटिंग कर दी है। तो अभी इसके जो है चढ़ाते हैं इंजन, करते हैं इसकी फ़ाइनल फिटिंग और दिखाते हैं फ़ाइनल फिटिंग के बाद कि गाड़ी कैसी होती है। तो देख सकते हो आप बिल्कुल एकदम बढ़िया तरीके से जो है क्लीनिंग की है गाड़ी की। तो फाइनल फिटिंग हो गई है, पूरा इंजन हमने जो है इस पे चढ़ा दिया है कंप्लीट करके। तो देखते हैं अब इसे चला के क्या परफॉर्मेंस रहती है। जो हमारी फिटिंग है कंप्लीट हो चुकी है गाड़ी के अंदर, देख सकते हो। तो हम कुछ चीज़ें गाड़ी के अंदर नहीं धोते हैं क्योंकि वो ओरिजिनल दिखता है कि गाड़ी खुली नहीं है। तो बाकी जो है अपना अपना हिसाब है, काम करने का ढंग है, तो उसमें हम ज़्यादा बोल नहीं सकते। अब हमारी इसकी है स्टार्टिंग की बारी। तो हमने एयर शेयर निकाल दिया है। आसिफ मार सेल्फ। और माशाल्लाह हाफ सेल्फ स्टार्ट गाड़ी हो गई है, देख सकते हो, कोई शोर नहीं कुछ नहीं, गाड़ी बिल्कुल स्मूथली। तो रखते हैं इसको अभी आधा घंटा स्टार्ट करने के बाद जो है हम इसको हल्का फुल्का राइड मारेंगे। तो देखते हैं पिकअप। फाइनली गाड़ी में जो है इस गाड़ी की हमने ट्राई मारी है, लड़का राइड मार के लाया है। तो आज ये फिर से हमारे पास आई है नेक्स्ट सर्विस के लिए, और हमने इसका जो है पुराना ऑयल निकाल दिया। अभी हम डाल रहे हैं इसमें सिंथेटिक ऑयल होंडाई का। तो इसकी दूसरी सर्विस जो है आज हम करने जा रहे हैं। तो आज गाड़ी फिर से हमारे पास आई है और ये हम इंजन ऑयल इसमें डाल रहे हैं, और साथ में आज लेना है हमने कस्टमर का रिव्यू। तो पूछते हैं आज भाई से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसा लगा हमारा काम आपको? काम तो अच्छा लगा। मेरी गाड़ी काफ़ी एक तो इसका पिकअप बहुत कम हो गया था जब आपके पास लाया था मैं, और धुआं दे रही थी गाड़ी काफ़ी। तो आपने काम किया। और तो जो पार्ट्स हमने इंजन में यूज़ किए, जैसे रिंग हेड वगैरह हमने करा आपकी गाड़ी का, तो आपको जो हमने सामान के फोटोज दिखाए वगैरह, वो हमने क्या डाला है आपकी गाड़ी में? होंडाई। बिल्कुल होंडाई। तो हम तो अभी सर्विस करी हमने, तो ये भी होंडाई ऑयल और जेन्युइन। तो जो आपको एक्सपीरियंस रहा इन 2-3 महीने के बाद गाड़ी आई, आपको कैसा? गाड़ी तो मेरी तब से बहुत अच्छी है, मतलब जैसे पहले थी गाड़ी वैसे ही है, बिल्कुल जैसे शोरूम कंडीशन में गाड़ी। जैसे शोरूम कंडीशन। और माइलेज पे कोई असर? माइलेज में कोई असर नहीं, बल्कि माइलेज थोड़ा सा मुझे लगा बढ़ तो गई है। और धुआं खत्म हो गया। तो आप क्या चाहते हो? आप बनिहाल में आपने क्रेटा ओवरहाल कराई, आपको कैसा मजा लगा? बहुत अच्छा भैया। तो आपको ये चीज़ नॉलेज नहीं थी कि ऐसा होता है? आपने आंखों से देखा तो फिर आप हमारे पास? मुझे नॉलेज नहीं था। मैं उस दिन जब आपके पास आया था तो अचानक ही मैं पहुंचा था। उसके बाद जब आपने कहा तो हमने भरोसा रखा और उसका रिजल्ट बड़ा अच्छा है। चलो, बाकी क्या कहना चाहते हो बनिहाल वालों से? मैं बताऊंगा जी, अपने भाइयों को दोस्तों को आप आ जाओ इधर इमरान जी के पास, बहुत अच्छी सर्विस मिलेगी और काम बहुत अच्छा, जम्मू से अच्छा, शोरूम से अच्छा काम मिलेगा। चलो, बाकी मैं तो गाड़ी तब से चला रहा हूँ तो ठीक है। और बाकी भी कोई इश्यूज आए तो कभी हमने आपको ऐसा बिहेवियर बोल दिया कि ये हम नहीं जानते? ये नहीं ऐसा तो नहीं हो सकता।
तो आपका अगर बाहर आउटसाइड में भी कोई प्रॉब्लम आई तो हमने हाँ, जम्मू में भी मुझे जैसे वो ऑयल सील का हुआ था, तो आपने वहाँ भी मुझे फैसिलिटेट किया, आपने मिस्त्री के पास भेजा, वो भी बड़ा अच्छा कारीगर था। चलो बाकी अस्सलाम।